सो दिस इज़ कालिया देव, आप मेरे पीछे देख रहे हैं। दिस इज़ द पीस ऑफ इन्वायरमेंट, पीस ऑफ नेचर आप बोल सकते हो। यहाँ पर एक छोटा सा वाटरफॉल है और यहाँ पर काफ़ी दिनों से कहा जाता है, मान्यता है कि यहाँ पर लोग मेला भी लगाते हैं इस इलाके पे। यहाँ पर एक आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि एक छोटा सा मंदिर भी है और गांव वाले लोग इस मंदिर में आते हैं। यहाँ की ज़्यादा पॉपुलेशन नहीं है, बट दिस इज़ द परफेक्ट पीस ऑफ नेचर एक्चुअली, इसे आप बोल सकते हो। चलिए आइए एंजॉय करते हैं कालिया देव, लेट्स सी।